गाइस मैं आज आपको बताने जा रहा हूँ कि आप लोग कैसे भी कोई सा भी वॉलपेपर और कोई सा भी रिंगटोन कैसे लगा सकते हैं, वो भी सिर्फ फ्री में। तो गाइस अब देखिए, इसे स्टार्ट होने देते हैं। ये देखिए गाइस, ये सब आ गया है, वॉलपेपर, वीडियो, वॉलपेपर, रिंगटोन। तो गाइस ये देखिए, इधर से मैं आपको एक लगा के भी दिखा देता हूँ। ये देखिए गाइस, किसने बहुत से आ गया। तो गाइस मैं आपको ये ऐसा लगा के दिखाता हूँ। यहाँ से आप लोग ये दबा के लगा सकते हैं। इसे दबा देना है। तो गाइस हमारा वॉलपेपर अपडेटेड हो चुका है। तो गाइस मैं आपको दिखा देता हूँ, इसे दिखा के। ये देखिए गाइस, और गाइस मैं अब आपको रिंगटोन लगा के दिखाता हूँ। Sue is a social platform that puts the content creators first. ऐड आ गया Everyone is a यहाँ पे। content creator. Advertisers pay social media giants to advertise on your content. ये देखो गाइस, ये यहाँ पर रिंगटोन लिखा हुआ है, तो इस पे हमें क्लिक करना है। ये देखिए गाइस, यहाँ से अब मैं इसको लुट गया ना दिल को। ये देखिए, ये देखिए गाइस, मैं आपको अभी से लगा के दिखाता हूँ। आपको इसे दबा के यहाँ पर क्लिक करना है। तो गाइस आपकी रिंगटोन अपडेट हो जाएगी। ये देखिए गाइस, ये परमिशन मांग रहा है। देखिए गाइस, अब फिर से दबाते हैं। ये देखिए गाइस, ये हो चुका है यहाँ पर। ऐसे गाइस आप कोई सी भी रिंगटोन लगा सकते हैं। तो गाइस इस वीडियो में तो गाइस बस इतना ही।